में भी आ गया और प्लास्टिक के चेयर्स टेबल्स में भी आ गया। प्लास्टिक के ऐसी कोई आइटम नहीं है प्लास्टिक इन्वॉल्व नहीं है बोलिए। और प्लास्टिक क्लीनर में भी है। ले कि अपना ये गार्डन पाइप है 4 लेयर का, 4 लेयर का गार्डन पाइप है। ये जो है ना अपन डायरेक्ट पानी पीने के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसमें जो है ना खंजाल और ऑयल लीकेज वगैरह जो गर्मा में दूसरे पाइपों में ऑयल छूट जाता खाली रखने से, इसमें वजह नहीं होता, ऑयल छोड़ता नहीं। आप डायरेक्ट इसको जो है ना पानी पीने के लिए भी डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। और ये ब्रेडेड पाइप है, ये कंस्ट्रक्शन साइट पे ज़्यादा चलता है या 3 साल की गारंटी के साथ आता है। 3 साल की गारंटी कैसा बोले